गुड मॉर्निंग एवरीवन। मैं नीतीश, आप देख रहे हैं एग्जाम ट्रिक। रेलवे एएलपी भर्ती रिशेड्यूल्ड सीबीटी 3 डाउनलोड ई कॉल लेटर। जी हाँ, सीबीटी 3 का जो है कॉल लेटर फिर से जो री एग्ज़ाम होने वाला उसका लिंक एक्टिव हो गया है। फिर से विजन सर्टिफिकेट सभी को ले जाना है क्या? फिर से आरआरबी ने दी चेतावनी, इन कैंडिडेट पे हो सकता है एक्शन। सभी छात्र देख लें ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ। इन सभी टॉपिकों पे हम चर्चा करेंगे। ज़्यादा ना समय लेते हुए चलते हैं वीडियो की। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी कर ले, साथ में बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। जैसा कि आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं, मैंने आरआरबी भोपाल ओपन कर रखा है। स्क्रॉल करके डाउन जाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन 8/5/2019 का मिलेगा। क्लिक है टू डाउनलोड सीबीटी ई कॉल लेटर। यहाँ पे आप जो है क्लिक करेंगे तो आपका लॉगिन का ऑप्शन आएगा। वहाँ पे आपको रजिस्टर जो है यूज़र आईडी आपको डालना है, रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और यूज़र पासवर्ड में आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है और लॉगिन करना है। कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट फॉर रिशेड्यूल्ड कैंडिडेट ऑन 21/5/2019। और उन लोगों का भी जो है हो गया है जिनका जो है फानी तूफान के कारण जो है भुवनेश्वर जोन का कैंसिल हो गया था। वो लोग भी अपना जो है ई कॉल लेटर डाउनलोड कर सकते हैं, उनका भी लिंक एक्टिव हो गया है। अब बात करते हैं नोटिफिकेशन में आरआरबी ने ऐसा क्या लिखा जो स्टूडेंट को चेतावनी दे रही है। और ऑफिशियल नोटिफिकेशन में और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी जो है पॉइंट पे हम डिस्कशन करेंगे। नोटिफिकेशन ओपन कर रहा हूँ। CN01 असिस्टेंट लोको पायलट एंड टेक्नीशियन इंस्ट्रक्शंस टू कैंडिडेट्स रिशेड्यूल्ड टू अपीयर ऑन 21/5/2019 ऑन अकाउंट ऑफ इमेज नॉट विजिबल इशू ड्यूरिंग सीबीटी ऑन 10/5/2019। इसमें जो पहला पॉइंट है, नोटिस वाज पब्लिश्ड ऑन वेबसाइट ऑफ आरआरबी ऑन टेक्निकल इशू ऑफ इमेज नॉट विजिबल व्हाइल आंसरिंग द रिस्पॉन्सेज इन 4 or test 5 during the computer based aptitude test conducted on 10/5/2019। इसमें बोला जा रहा है कि 10/5/2019 को जो टेस्ट 4 और 5 हुआ उसके रिगार्डिंग जो है आरआरबी ने पहले ही जो नोटिफिकेशन पब्लिश कर दिया था कि इमेज जो है विजिबल नहीं हुआ टेस्ट 4 और टेक्निकल इशू कारण। द रिप्रेजेंटेशंस फर्निश्ड बाय द कैंडिडेट थ्रू लिंक मेल एंड इन द टेस्ट सेंटर हैव बीन रिव्यूड and the candidates who have represented that they were affected in test 4 or 5 are provisionally rescheduled to appear in the CBT test on 21/5/2019। जो कैंडिडेट जो है अपना रिप्रेजेंटेशन लिंक जो है अगर आरआरबी ने जो लिंक दिया उसके थ्रू, मेल के थ्रू या फिर सेंटर पे जिन्होंने जो है कैंडिडेट ने अपना जो है रिप्रेजेंट किया और जो इससे इफेक्ट हुए हैं क्वेश्चन नॉट विजुअल के कारण, तो उनको टेस्ट 4 और प्रोविजनली जो है रिशेड्यूल किया गया है 21/5/2019 को। द रिशेड्यूल्ड कैंडिडेट हैज़ बीन एडवाइज्ड थ्रू ईमेल एंड SMS to visit RRB website to download the CBT call letter for appearing in the rescheduled aptitude test 21/5/2019। जो रिशेड्यूल किया गया है जिनका एग्ज़ाम फिर से लिया जाएगा उनको जो है मेल के थ्रू, SMS के थ्रू जो है उनको इन्फॉर्म किया जाएगा और वो आरआरबी के वेबसाइट पे जाके अपना कॉल लेटर जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक जो है प्रोवाइड कर दिया जाएगा आरआरबी। आपको बता दें कि लिंक जो है प्रोवाइड करा दिया गया है और एक्टिव भी हो चुका है, वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में बोला जा रहा है कि जो कैंडिडेट फॉल्स जो है रिप्रेजेंट किए होंगे उनके जो है इसके रिगार्डिंग एप्टीट्यूड के रिगार्डिंग, तो उनके अगेंस्ट जो है आरआरबी जो है एक्शन ले लेगी। मतलब उसके एक्शन जो है आरआरबी कार्रवाई कर सकती है यदि आप गलत रिप्रेजेंट करते होंगे तो। उससे नेक्स्ट पॉइंट है, अकॉर्डिंगली कैंडिडेट्स आर एडवाइज्ड टू सेटिस्फाई देमसेल्फ that they were genuinely affected in test 4 and or test 5 conducted on 10/5/2019 and then only appear in the rescheduled CBT on 21/5/2019 in the scheduled center। बोला जा रहा है कि कैंडिडेट जो रियली में टेस्ट 4 और 5 जो हुआ था 10/5/2000 को वो अफेक्टेड हैं, तो उनका जो है रिशेड्यूल कर दिया गया है। और सेंटर जो है केवल वही कैंडिडेट जो है अपीयर हो शेड्यूल्ड सेंटर पर 21/5/2019 को, जिन्हें जो है टेस्ट 4 और टेस्ट 5 जो हुआ था 10/5/2019 को उससे वो इफेक्टेड थे टेस्ट 4 और
टेस्ट 5 में इमेज नॉट विजिबल हो। इट इज ऑल्सो क्लियरिफाइड दैट द रिशेड्यूल्ड कैंडिडेट्स नीड नॉट ब्रिंग द विजन सर्टिफिकेट अपेयरिंग इन द रिशेड्यूल्ड CBT ऑन 21/5/2019 एज द सेम हैव बीन सबमिटेड बाय देम ऑन 10/5/2000 इन द सेंटर। जो इससे पहले हुआ था 10/5/2000 को, उन्होंने विजन सर्टिफिकेट सबमिट किया है। तो रिशेड्यूल्ड कैंडिडेट को कोई ज़रूरी नहीं है विजन सर्टिफिकेट, लेकिन जिनका भुवनेश्वर जो उनका है उनको बता दूं, जिनका फानी तूफान के कारण जो है फिर से एग्ज़ाम हो रहा है, उन सभी को विजन सर्टिफिकेट जो है लेके जाना है। और आप देख सकते हैं चेयरपर्सन रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड, डेट 18/5/2019। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।